लल्लू जादू के राज में जितना हम लोग राज किए हैं उतना नीतीश कुमार के राज में हम लोग राज नहीं किए। भूखमरी हो रहा है मोदी जी के राज में, नीतीश जी के राज में हम लोग भूख मर रहे हैं, खैला बगैर मर रहे हैं हम लोग। सरकारी के मांग होते हम लोग करते हैं तो लोग पैसा मांगते हैं कि घूस दोगे तब नौकरी में घुसाएंगे, समझे। इसलिए हम लोग का नौकरी नहीं हो, हम लोग उतना रहेगा तब ना देंगे। खाने पर तो इससे आफत है, पैसा देंगे तो कहाँ से नौकरी होगी। बनावे ला दिए थे सब लोग, नहीं मिला हमनी के हाथ में। छाट के बिक देता है लोग, फेंक देता है लोग, राशन उसन कुछ नहीं मिलता है, हम लोग का कुछ नहीं मिलता है। बात हम लोग मान रहे हैं तो सरकार को भी मानना चाहिए। नमस्कार, मैं सुमन सौरभ हूं और आप बिहार का सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला चैनल भारत लाइव देखना शुरू कर चुके हैं। इस वक्त हम हैं गर्दनी बाग के यारपुर इलाके में। यहाँ डोम समाज के कुछ लोग हैं जो लगातार प्रदर्शन करते हैं, अपनी मांगों को लेकर के सरकार के पास रखने का आग्रह करते हैं और इनके आग्रह पे हम बार बार यहाँ चले आते हैं। और उनकी जो मांगे हैं, जो जाहिर सी बात है, जो समाज के जो सबसे नीचे तबके के लोग हैं, जो मुख्य विकास की मुख्य धारा से छूटे हुए लोग हैं, ऐसे लोगों के लिए जो है जो बातें लोगों की है हम उनको पहुंचाने की कोशिश करेंगे। आइए जानते हैं क्या है इनका मसला। गर्दनी बाग में जो यारपुर इलाका है, यहाँ डोम समाज के कुछ लोग हैं जिनका जो कुछ मांग है उनको लेकर के उन्होंने विरोध प्रदर्शन भी लगातार कर रहे हैं और अलग अलग क्षेत्रों में ये जो प्रदर्शन कर रहे हैं इनको लेकर के आज फिर हम बातचीत करने यहाँ पहुँचे हुए हैं। तो क्या समस्या है, क्या बताइए आपकी जो समस्या है, मेन समस्या है वो क्या आ रही है? कह रहे हैं ना कि हम लोग लॉकडाउन में सब छुआछूत मार रहा है, काम पर हटा दी। हम लोग खाली घर पर रहेंगे तो हम लोग कैसे जिएंगे, बिना राशन के, बिना खाने पीने के लिए जा रहे तो वहाँ पर बोल रहा कि तुम लोग घर जाओ, काम नहीं कर रहे। तब लोग तो नगर निगम में काम नहीं है, जो प्राइवेट काम करते थे वहू में मतलब कि माना हो गया है। मालिक लोग मना कर दिए। नगर निगम में क्या मना काम? हम लोग नहीं करते हैं, हम लोग सिर्फ प्राइवेट करते हैं। इस तरह के कोठी उठी में काम करते उस समय माना हो गया है। तो हम लोग के कोई उपाय किया जाएगा ना। सरकार की ओर से जो राशन वाली बात आ रही है, राशन मिल रही है? कहाँ मिला, नहीं मिल रहा है। किसी को मिल रहा है, किसी को नहीं मिल रहा है। हम लोग को दिक्कत हो रहा है। राशन कार्ड है आपके पास? सर हम लोग के राशन कार्ड नहीं है, हम लोग के राशन कार्ड नहीं है। सुनील भैया के जे मदद से हम लोग अब अपने से आप सोचते हैं कि हम लोग सहन कर रहे हैं, उन लोग वो हमको खातिर मदद कर रहे सोच रहे हैं तो उन्हीं के साथ मदद करेंगे हम लोग। बाकी ना हम लोग के राशन कार्ड है, ना हम लोग के प्राइवेट काम करते हैं। राशन कार्ड ले कितना लड़ चुकते हैं हम लोग तो नहीं मिल रहा है। अभी बनेगा अभी ले नहीं मिला। हम लोग प्राइवेट काम करते हैं, चापाकल नहीं है, कल नहीं है, नाला नहीं है, सारा घर में का पानी बाहर में बहवा रहा है, बाथरूम नहीं है, लाइन पड़ जा रहे हैं, कट जाता है, मर जाते हैं। हम लोग के लिए सुव्यवस्था कुछ नहीं है। क्या कर रहे थे आप चापाकल को? चापाकल साल भर से यहाँ बंद है, समझे। चापा पानी को लेकर इतना आदमी का मतलब दिक्कत है कि हम लोग पानी के लेकर के लिए तरस जा रहे हैं। और ना यहाँ पे नाला निकास है, नाला भी हम लोग का बारिश होता है तो पूरा घर भर जाता है पानी। उसके बाद चापाकल भी साल भर से स्थिति खराब है। मकान का भी हम लोग का स्थिति खराब है कि मकान पूरा झड़ गया है। सरकार की ओर से प्रधानमंत्री आवास योजना दिया जाता है, नहीं मिला है क्या? नहीं, कुछ नहीं मिला। सरकार की ओर से जो 1500 रुपया जो मिल रहा था वो भी हम लोग को नहीं मिला है। हम लोग का शौचालय भी है, काम होगा। उसके बाद शौचालय किसी का जीरो बैलेंस है तो जी रहा है, किसी का नहीं। आप ही बताइए, राशन कार्ड के लिए अप्लाई किए थे? अप्लाई किए थे, बनाने ले दिए थे, नहीं बन के आया। बोला कि नहीं अभी बना है, 4 महीना हो गया, कहाँ बना है? जातिवाद के लेकर नहीं बना, नहीं मिला। बनावे ला दिए थे सब लोग, नहीं मिला हमनी के हाथ में। छाट के बिक देता है लोग, फेंक देता है लोग। राशन उसन कुछ नहीं मिलता है, हम लोग का कुछ नहीं मिलता है। बात हम लोग मान रहे हैं तो सरकार को भी मानना चाहिए ना। देखिए हम लोग पूरा एरिया का हम लोग दिए हुए थे राशन कार्ड बनाने के लिए, 4 को फोटो लिया, फोटोकॉपी लिया, सब लिया, मगर अभी तक हम लोग को 4 महीने से राशन कार्ड अभी तक नहीं बटा। और ऊपर से हम लोग का प्राइवेट कमा रहे, प्राइवेट भी हम लोग खप होल है। और सरकारी के मांग होते हम लोग करते हैं तो लोग पैसा मांगते हैं कि घूस दोगे तब नौकरी में घुसाएंगे, समझे। इसलिए हम लोग का नौकरी नहीं हो, हम लोग उतना रहेगा तब ना देंगे। खाने पर तो इससे आफत है, पैसा देंगे तो कहाँ से नौकरी होगा। पैसा सब मांगता है पहले। सरकार के लिए आवेदन नहीं है कि गरीब लोग के सहायता करें, इसको नौकरी दें। जो बैठे हुए हैं प्राइवेट कमाने वाला के, बेरोजगार वाला के नौकरी देना, जिसका नौकरी पर नौकरी दे रहा है, आप किसी को नौकरी भी नहीं है।
बताइए तो हमको हम ये लोग क्या बताइए, अभी का जो सरकार है उससे खुश हैं आप लोग? खाएं? हाँ, बहुत खुश हैं। अभी की सरकार अच्छा काम कर रही है। हाँ, अभी जो है ना, जो अभी यहाँ समाज सेवा के लिए बने हुए हैं, हम लोग उसको जिताएंगे, वो पूरा तरह से कर रहा अच्छा, है। ये बताइए, हाथ में आप लोग एक पोस्टर लेकर के खड़े हैं, वो क्यों लेके खड़े हैं? इसलिए खड़े कि हम लोग का आवेदन है कि सुने, कि हम लोग का संजोग करे, सुने, यही लिए। हमारे जाति को कम से लेकर, कम हमारी मजबूरी बुझे। सुनील भैया के लेके हम लोग उनको अपना मदद करेंगे, उनको लिए हम लोग मदद करेंगे। और हमेशा मदद करते हैं आप लोग? हाँ, मदद करते हैं। जब हम लोग सरकार के लिए मांग करते हैं कि वो डांटते तो हम लोग डटा जाते, तो हम लोग के भी कुछ करना चाहिए ना। कम से तो कम हम लोग क्या लगता है आप लोगों का सरकार में अब भागीदारी होना चाहिए? सरकार में हम लोग के दम होना चाहिए सर, दम होना चाहिए हम लोग के। जब सरकार माना कर दी है कि नहीं लालू जाना यादव है, जब सुनिए, जब वोट नहीं देंगे, नहीं होगा तो वोट नहीं देंगे। आज के लालू यादव के राज में जितना हम लोग राज किए हैं, उतना नीतीश कुमार के राज में हम लोग राज नहीं किए। भूखमरी हो रहा है मोदी जी के राज में, नीतीश जी के राज में हम लोग भूख मर रहे हैं, खैला बगैर मर रहे हैं हम लोग। इस बार पूरा बदल देंगे। हाँ, बदल दीजिएगा तो ठीक रहेगा। आप लोग और सरकार बदल देंगे तो और ठीक है। जब हम ही लोग आप लोग ध्यान दे रहे हैं तो हमको भी आपको भी ध्यान देना चाहिए ना। अगर आप लोग सब चीज़ हम लोग का पूरा कर दिए तो हम लोग काहे ना छिछाएंगे। अभी तक मेन जो बड़ी बात है, जो अभी तक राशन कार्ड नहीं मिला, नहीं मिला, कागज नहीं मिला, एक और फेंक दिया गया है, राशन भी नहीं मिल रहा। नहीं मिला। राशन कार्ड के भरा जाता है, अब वो कहाँ वार्ड कमिश्नर है, कौन मंत्री या संतरी कहाँ भेजता है, वो हम लोग का कार्ड का कोई पता नहीं चलता। सारा डमखाना के उधर का आदमी को देता है, इधर अम्बेडकर कॉलोनी देने कोई नहीं देता है। वार्ड कमिश्नर कहता है जाओ वो नहीं जाओ, हम लोग को भगा देता है। कहता है कि नहीं आप लोग उधर जाइए, उधर ही बांटता है। आप लोग उधर जाइए, आप लोग उधर का मिलेगा और इधर का अलग मिल रहा है। ऐसे करके दे रहे हैं लोग, मगर नहीं मिलता है। धूप में बाल बच्चा छोड़ के भी जाते हैं, राशन के खटकन में राशन नहीं मिलता है। सब जगह मिलता है। हम ये लोग 10 घर 20 घर है ना, 50 घर नहीं मिलता है। उधर क्यों नहीं मिलता है? हम लोग इधर देते नहीं है, इधर राशन पताई हर चीज कुछ हो नहीं देते, न नाली न मोरी कुछ नहीं देखने आता। नेता की ओर से सुनील भैया को खड़ा किए हैं, कम से कम ही हम लोग को समर्थन दिला के हर एक जो भी मुद्दा है भरोसा करते इन्हीं को सपोर्ट कर रहे हैं हम लोग की। कम से कम राशन कार्ड हम लोग का बनवा दिया जाए। मकान का स्थिति इतना गंभीर है, कम से कम मकान पे भी ध्यान। हम लोग खाना साल भर से चापाकल बर्बाद है, चापाकल बनवा दिया हम लोग राशन मकान के पीछे इतना गंदगी है कि रहने लायक नहीं है। मकान के पीछे इतना गंदगी है कि रहने लायक नहीं है, फिर भी हम लोग रह रहे हैं मजबूरन। यहाँ पर नहीं तो हम लोग डोम समाज से सुनील भैया को सपोर्ट कर रहे हैं। कम से कम इतनी मांगे हमारी सरकार से ये दिलवा दें, और सरकार हमारा देने में बढ़ाएं अपना कदम सक्सेस की ओर शिखर करियर इंस्टीट्यूट के साथ। शिखर करियर इंस्टीट्यूट पूर्वी भारत में एकमात्र कोचिंग संस्थान जो एक्सक्लूसिवली है मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम के लिए।